प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल प्लीज़। देखिए कैसे सीएनसी में आपको शेयर खरीदते हैं। सीएनसी मतलब डिलीवरी में जो शेयर रखने के लिए आप 1 महीना 2 महीना या तो आप कभी भी बेच सकते हैं, आपका जब मर्जी हो। तो सीएनसी मतलब कैश एंड कैरी। तो कैसे खरीदते हैं चलो देखते हैं। पहले आपको आपका जो कंपनी का शेयर है उसको सिलेक्ट करना होगा। ठीक ठाक चार्ट देख कर सिलेक्ट करना होगा, सिलेक्शन करना होगा। तो अब मैंने ICICI गोल्ड सिलेक्ट किया। उसके बाद मार्केट प्राइस में, मार्केट मतलब जो मार्केट देखिए आ जाएगा। मार्केट मतलब जो मार्केट का रेट चल रहा है उस प्राइस में हम खरीदेंगे। और लिमिट का मतलब क्या है मैं बाद में वीडियो में बोलूँगा, ठीक है। फिलहाल तो मार्केट में खरीदना होगा। देख लीजिए, ऐसे देख चार्ट, पहले चार्ट देखिए। उसके बाद CNC एम आई एस में नहीं, CNC में खरीदना होगा डिलीवरी में। और रखना है चाहते हो आप मार्केट में रखना होगा। उसके बाद कितना क्वांटिटी उस बुक में दे दिया, ठीक है। उसके बाद आपको ऐसे देखिए क्वांटिटी 3 पीस या 4 पीस या 10 पीस या 1000 पीस आपको मर्जी हो। मैं 3 पीस की खरीद के 10 पीस ऐसे स्वाइप करने के बाद आपको देखिए कंप्लीट हो गया। 3 तो मैंने खरीदा, ठीक है, सिर्फ दिखाने के लिए खरीदा हम 3 तो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एकदम नया चैनल है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।